साथ भगवान का चालीसा सुख का मोक्ष प्राप्ति के लिए कहो सुनो चित था चालीसा चालीस दिन कह चालीस बार बड़ी जगत संपन्न सुमत अनुपम शुद्ध विचार शांतिनाथ तुम शांति नायक पंचम चक्री जग सुखदायक तुम ही सोलभी हो तीर्थंकर पूजे देव भूप सुर गणधर पंचाचार गुणों की थारी कर्म रहित आठों गुणकारी तुमने मोक्ष मार्ग दर्शाया निज गुण ज्ञान भानु प्रकटाया स्वाध्यात विज्ञान चारा आप तिरी औरन को तारा ऐसे जिनको नमस्कार कर चढ़ू सुमत शांति नौका पर सूक्ष्म सी कुछ गाथा गाता हस्तिनापुर जग विख्याता विश्व सैन पितु ऐरा माता सुरती हूँ काल रत्न वर्षाता साढ़े दस करोड़ नित कीर्ति ऐरा माँ की आंगन भरती पंद्रह माह तक हुई लुटाई ले जा भर भर लोग लुगाई भादोबती सप्तमी गर्भाती उत्तम सोलह स्वप्न आती सुर चारों कायों की आई नाटक गायन नृत्य दिखाई सेवा में जो रही देविया रखती खुश माँ को दिन रतिया जन्म सीट बधि चौदश के दिन घंटे अनहद बजे गगन गन तीनों ज्ञान लोक सुखदाता मंगल सकल हर्ष गुण लाता इंद्र देव सुर सेवा करते विद्या कला ज्ञान गुण बढ़ते अंग अंग सुंदर मनमोहन रत्न जड़ित तन वस्त्राभूषण बल विक्रम यश वैभव काजा जीते चह खंडों के राजा न्यायवान दानी उपचारी प्रजा हर्षित निर्भय सारी दीन अनाथ दुखी नहीं कोई होती उत्तम वस्तु वो ही ऊंचे आप 800 गज थे वदन स्वर्ण अरुचिर्ण हिरण थे शक्ति ऐसी थी जिस्मानी वरी 1096 रानी लख 84 हाथी रथ थे घोड़े करोड़ 18 शुभ थे सहस 50 भूप की राजन अरबो सेवा में सेवक जन 3 करोड़ थी सुंदर गैया इच्छा पूर्ण करे 9 निधिया 14 रत्न व चक्र सुदर्शन उत्तम भोग वस्तुएं अंगिन थी 48 कोड़ त्वजाई कुंडल चंद्र सूर्य समछाई अमृत गर्भ नाम का भोजन लाजवाब ऊंचा सिंहासन लाखों मंदिर भवन सुसज्जित नार सहित तुम जिसमें शोभित जितना सुख था शांति नाथ को अनुभव होता ज्ञानवान को चले जीव जो त्याग धर्म पर मिले ठाट उनको ये सुख कर 25,000 वर्ष सुख पाकर उमड़ा त्याग हितंकर तुम पर वैभव सब सपने सम्माना जग तुमने क्षण भंगुर जाना ज्ञानोदय जो हुआ तुम्हारा पाई शिवपुर भी संसारा कामी मनुज काम को त्यागे पापी पाप कर्म से भागे सुत नारायण तख्त पिठाया तिलक चढ़ा अभिषेक कराया नाथ आपको बिठा पाल की देव चले ली राह गगन की इत उत इंदर चवर ढुरावे मंगल गाते वन पहुँचावे भेष दिगंबर अपना कीना केश लोश पन मुष्टि कीना पूर्ण हुआ उपवास छटा जब शुद्धाहार चले लेने तब करती नो वैराग चिंतवन चारों ज्ञान की संपादन चार हाथ मग चलते चलते षटकायिक की रक्षा करते मन हर मीठी वचन उचरते प्राणी मात्र का दुखड़ा हरते नाशवान काया यह प्यारी इससे ही यह रिश्तेदारी इससे मात पिता सुत नारी इसके कारण फिरी दुखारी गर यह तन प्यारा लगता तरह तरह का रहेगा मिलता तजने हा काया माया का हो भरतार मोक्ष द्वार का विषय भोग सब दुख का कारण त्याग धर्म ही शिव के साधन निधि लक्ष्मी जो कोई त्यागे उसके पीछे पीछे भागे प्रेम रूप जो इसे बुलावे उसके पास कभी नहीं आवे करने को जग का निस्तारा छह खंडों का राज विसारा देवी देव सुरासुर आई उत्तम तप कल्याणक मनाई
पूजन नृत्य करी नतमस्तक काई महिमा प्रेम पूर्वक करते तुम आहार जहाँ पर देव रतन वर्षाते उस घर जिस घर दान पात्र को मिलता घर वह नित्य फूलता फलता आठों गुण से तो की ध्या कर दशो धर्म चित काई तपा कर केवल ज्ञान आपने पाया लाखों प्राणी पार लगाया समव शरण में ध्वनि खिराई प्राणी मात्र समझ में आई समव शरण प्रभु का जहाँ जाता कोस चार सो तक सुख पाता फूल फलाधिक मेवा आती हरी भरी खेती लहराती सेवा में छत्तीस थे गण धर्म महिमा मुझसे क्या हो वर्णन नकुल सर्प मृग हरि से प्राणी प्रेम सहित मिल पीते पानी आप चतुर्मुख विराजमान थे मोक्ष मार्ग को दिव्यवान थे करते आप विहार गगन में अंतरिक्ष थे समव शरण में तीनों जगत आनंदित कीने हित उपदेश हजारों दीने पौने लाख वर्ष हित कीना उम्र रही जब एक महीना श्री सम्मेद शिखर पर आए अजर अमर पद तुमने पाए निष्प्रह कर उद्धार जगत के गए मोक्ष तुम लाख वर्ष के आक सके क्या छवि ज्ञान की ज्योत सूर्य सम अटल आपकी बहे सिंधु सम गुण की धारा रहे सुमत चित नाम तुम्हारा चालीस ही बार पाठ करे चालीस दिन खे सुगंध पार शांतिनाथ के सामने होवे चित्त प्रसन्न भय चिंता शंका मिटे पाप होए सब हन बल विद्या वैभव बड़े बल विद्या वैभव बड़े।